बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से हों। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैटल फार्म यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। आज डेट है जी 16 सितंबर 2025 और दिन है आज मंगल का। शाम का टाइम है जब वीडियो बना रहा हूं। तो माशाल्लाह जी, अज़ीज़ कैटल फार्म एंड प्लाई सेंटर से आप माशाल्लाह देखेंगे छोटी सी वीडियो मेरी। तो जो दोस्त जिन्होंने अभी हमें सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, वीडियो को मुकम्मल वॉच करें। तो काफ़ी दिनों के बाद वीडियो बना रहे हैं। थोड़ा सा आउट ऑफ सिटी था, कुछ मसरूफियत थी घरेलू, जिस वजह से आउट ऑफ सिटी था और वीडियो शेड्यूल नहीं बना सका। तो इंशाल्लाह ताला आप जो है वो सिलसिला वीडियोस का डेली बेस के ऊपर इंशाल्लाह ताला कोशिश होगी कि आपके साथ डेली बेस पे आपको फार्म के हवाले से अपडेट किया जाए। बाकी मैं आपको वन बाय वन जानवर भी चेक करवाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर आए हुए नए जानवर वो भी दिखाता हूँ साथ साथ। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है, इंशाअल्लाह ताला मज़ा भी आएगा आपको और मैं भी देखूँगा। मैंने भी अभी विज़िट नहीं किया, आज ही तकरीबन मैं पहुँचा हूँ दोपहर 12-1 बजे घर। तो शाम अभी तकरीबन 4-4:30 बजे का टाइम है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, अराउंड अबाउट 5 बजे का। तो जानवर जो हैं वो अभी निकाल रहे हैं। दूसरी तरफ आप देख रहे हैं शेड के नीचे से जानवर जो हैं वो लेके आ रहे हैं अरशद भाई और ज़हूर भाई। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह सारा काम जो है वो प्रॉपर बेहतरीन किस्म का होता रहा है। ये अभी सफाई का काम भी चल रहा है साथ साथ फार्म का। जानवर थोड़ा सा लेट हो गए हैं, अभी जो है वो नीचे से जो गोबर शोबर है जानवरों के नीचे से वो निकाल रहे हैं। 16 सितंबर से सुन रहे थे कि ऐप के अंदर जो है वो मौसम थोड़ा सा चेंज हो रहा है, बारिशें हो सकती हैं। तो जिस वजह से है फार्म के सारे की जो है वो सफाई का जो है वो मामला वो जो है वो माशाल्लाह सफाई कर दिए ताकि बारिश हो, पानी जो है फ़ौरन निकल जाए और जानवरों के नीचे माहौल जो है वो साफ़ सुथरा रहे, जानवर हमारे कंफर्टेबल माहौल में रहें और माशाल्लाह खूब खाएं पिएँ और बेहतरीन ग्रोथ करें। बाकी मैं वन बाय वन जो है वो चेक करवाता हूँ जानवर। तो ये जी माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म पे फैसल साहब फ्राम कराची से नाना मोटर्स, ये माशाल्लाह उनका बछड़ा आ गया। तो अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह जो रूटीन है हमारी उसको बड़ा बेहतरीन और डेली बेस के ऊपर वही काम उसी हिसाब से चलता है। अल्हम्दुलिल्लाह जानवरों के नीचे से साफ़ सफाई का काम हो, जानवरों के ड्रिंकर्स हो गए, जो भी मामलात हैं वो माशाल्लाह बड़े टाइम के ऊपर और वक्त के ऊपर चिचड़ मार स्प्रे होती है। बाकी जो वैक्सीनेशन का अमल है, सारी चीज़ें जो हैं वो माशाल्लाह इन टाइम के ऊपर होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह किसी चीज़ में कभी भी कोई तख़ीर वगैरह नहीं हुई। ये जी माशाल्लाह बछड़ा जो है ये हमारे दोस्त हैं नईम साहब लाहौर से, ये माशाल्लाह उनका आ गया बछड़ा। और ये पिंक नोज़ में ये वाला बछड़ा जो है ये भी नईम साहब का है। तो बाकी माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर सस्ती पलाई हो रही है। हमारे पास नए मेहमान भी आ रहे हैं, सस्ती पलाई अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से। तो आपको बेहतरीन जो है वो आउटपुट रिज़ल्ट भी मिलता है पलाई का। तो ये जी पिंडी से हमारे दोस्त हैं, ये माशाल्लाह उनका जो है ये फ़ीमेल है, बछड़ी है अभी। तो ये माशाल्लाह हमारे पास से डिलीवर हुई है। एक ये पिंडी से ये माशाल्लाह ये भी जानवर हमारे पास है अप्लाई के ऊपर। तो माशाल्लाह जानवर भी हमारे पास आ रहे हैं और दोस्त हजरात जो हैं वो अपनी पसंद के मुताबिक जानवर जो हैं वो बाय करके डिलीवर करवा रहे हैं अज़ीज़ कैटल फार्म पे। आप पूरे पाकिस्तान से किसी भी शहर से हो, किसी भी आपका हो सुबह, कोई इशू नहीं है। आप अपना जानवर जो है वो परचेज़ करने के बाद डिलीवर करवा सकते हैं अज़ीज़ कैटल फार्म पे। अज़ीज़ कैटल फार्म के दरवाज़े खुले हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा दावा है सस्ती पलाई, आउटपुट रिज़ल्ट जो है वो माशाल्लाह आपको आउट क्लास मिलेगा। तो इसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह आपको बाकायदा नज़र भी आएगा। ये भी माशाल्लाह पिंडी से हमारे पास आए हैं। ये वाइट माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत बछड़ी है। ये गाय जो है ये भी माशाल्लाह हमारे पास आई है पिंडी से ही, और एक बकरा भी आया है साथ। तो माशाल्लाह जानवरों की पलाई जो हमारी वो वज़न के हिसाब से है, जो तरीक़ाकार हमारा है। बाकी बकरे जो हैं उनकी पलाई हमारी 6000 रुपये पर मंथ के हिसाब से फ़िक्स है मंथली। और हमारे दोस्त हैं मुबीन साहब, उन्होंने भी अज़ीज़ कैटल फार्म से एक फ़ीमेल जो है वो कुर्बानी के लिए ली है। तो वो भी हमारे पास यानी कि न्यू एंट्री है। एक और दोस्त हैं, उन्होंने भी माशाल्लाह जो है वो मेल है हमारे पास टैडी वाइट कलर में, वो भी लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो काफ़ी माशाल्लाह जो है वो रिस्पांस आ रहा है बड़ा बेहतरीन किस्म का। एक और टैडी बकरा वो भी माशाल्लाह वाइट कलर में था, वो भी हमारा सेल आउट हो गया है।
वो भी फार्म पे है। तो माशाल्लाह काफ़ी जो है वो मामला बेहतर हुए हैं। जानवर जो हैं वो माशाल्लाह आए हैं फार्म पे। रौनकें जो हैं, बहारें जो हैं, उनमें अल्लाह ताला ने इजाफ़ा किया है और अल्लाह ताला मज़ीद जो है वो इनमें इजाफ़ा करे और फार्म जो है वो माशाल्लाह जल्द अज जल्द फुल हो जाए। माशाल्लाह हमें भी वीडियो बनाने का मज़ा आए और देखने वालों को भी माशाल्लाह मज़ा आए। जानवर माशाल्लाह फुल बटा फुल रेडी हो, बेहतरीन हो माहौल। तो ये लुकमान साहब फ्राम फैसलाबाद से, ये माशाल्लाह जी उनका आ गया चीता। बड़ा माशाल्लाह खूबसूरत है बछड़ा। अल्लाह पाक सेहत और तंदुरुस्ती दे तमाम जानवरों को। ये माशाल्लाह खूब खाएं, खूब माशाल्लाह मस्तियाँ करें और पलें, बड़े बेहतरीन किस्म के हों और जिस मकसद के लिए लिए हैं अल्लाह ताला उन मकसद में भी कामयाबी दे और अल्लाह ताला मकसद में कबूल और मंजूर फरमाए। ये जी माशाल्लाह अशरफ साहब की ट्रैक्टर का शोर आ रहा होगा आपको वीडियो में। असल में सफाई का काम चल रहा है साथ साथ। तो दूसरी तरफ जानवर निकाल रहे हैं और तीसरी तरफ से मैं जो है वो वीडियो बना रहा हूँ। तो फिर जो है वो अंधेरा हो जाएगा, जिस वजह से मैं दिन की रोशनी में जो है वो वीडियो बना रहा हूँ ताकि जानवर आपको अच्छे और बेहतरीन नज़र आएँ। तो अल्लाह पाक का शुक्र है जी, अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर जो भी वीडियोस हमारे दोस्त देखते हैं वो बगैर फ़िल्टर के होती है, बगैर जूमिंग के होती है। और चाहे वो हमारे पास सेल वाले जानवर हों, चाहे वो फार्म के हम वीडियो शेड्यूल के मुताबिक जो अपलोड करते हैं वो हो, तो आपको किसी किस्म की यानी कि वो टेंशन नहीं है कि फ़िल्टर लगा हुआ है। ये हमारे ओरिजिनल यानी कि जानवर के कलर हैं। जो चीज़ आप देख रहे हैं वही चीज़ इधर फार्म पे है। 19-20 का भी फ़र्क नहीं निकलेगा, चाहे वो फास्ट सेल वाले हों या हमारे पास प्लाई के ऊपर फ़ीमेल हो या मेल हो। किसी भी किस्म की कोई भी वीडियो हमारी जो सोशल मीडिया पे शेयर होती है, जिसके ऊपर हम कोई इफ़ेक्ट लगाते हैं या जूम करते हैं उसको, तो उसके ऊपर बाकायदा हम साथ मेंशन करते हैं। बाकायदा जो ऑनर होता है उसका, जानवर का, उसको हम जो है वो बाकायदा बताते भी हैं उनको। एक जो एडिट वीडियो होती है वो भी शेयर करते हैं उनके साथ। और जो हमारी यानी कि नॉर्मल होती है आम, यानी कि बगैर फ़िल्टर के, बगैर जूमिंग के, वो वीडियो भी उनके साथ शेयर करते हैं ताकि किसी किस्म की कोई कन्फ्यूज़न ना रहे कि बंदा देखे कि यार ये जूम की हुई इसमें बड़ा जानवर नज़र आ रहा है और कुछ दिनों के बाद जो है वो दूसरी वीडियो देखे तो वो कहे कि यार ये इसमें तो बड़ा छोटा नज़र आ रहा है, चक्कर क्या है। तो अल्लाह पाक का शुक्र है, किसी किस्म की कोई भी यानी कि आपको अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर ऐसी चीज़ नज़र नहीं आएगी जिसमें आप कहें कि ये मामलात हैं वो कभी किधर हो जाते हैं। हमारी कोशिश होती है अल्हम्दुलिल्लाह कि हम ओरिजिनल पे ही काम करें, ओरिजिनल वीडियो माशाल्लाह। बाकी जो है वो ये खालिद साहब की माशाल्लाह गाय और बछड़ा है। ये माशाल्लाह इसको ब्राह्मण मिस्टर रेंगो किया सिमन और माशाल्लाह बेहतरीन है जी। अल्लाह पाक सेहत और तंदुरुस्ती दे। और ये जी माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म किया कि ये फ़ीमेल, और ये जो है ये भी माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म की है। इसको भी सिमन हो गया माशाल्लाह और ये वाली जो है इसको भी सिमन हो गया। तो बाकी ये वाली जो है ये भी रेडी है डिलीवरी के लिए। ये भी इसी महीने में इंशाअल्लाह जो है वो डिलीवर करेगी। और ये वाली जो है ये डिलीवर कर चुकी है। एक मरतबा हीट में भी आई थी लेकिन सिमन नहीं करवाया जी हमने। ये जी ये ट्रॉली फुल हो गई है, ये जा रही है वापस। सफाई सारी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। ये जी नवीद साहब फ्राम लाहौर से, ये माशाल्लाह उनका बछड़ा आ गया जी 2026 की कुर्बानी के लिए। ये शहजाद साहब फ्राम कराची से, टैग नंबर 18S। ये जी माशाल्लाह उनका आ गया शेर, बड़ा बेहतरीन है माशाल्लाह। और ये जी आ गया हमारे दोस्त हैं जी लियाकत साहब फ्राम मस्कत से। ये माशाल्लाह उनका आ गया, बड़ी माशाल्लाह हाइट वाइट निकाली है अल्हम्दुलिल्लाह, भी खीरा है। और ये जी आ गया कलीम साहब फ्राम USA से। ये माशाल्लाह उनका आ गया, ये भी माशाल्लाह बड़ा जो है वो चेंज हो गया पहले की निस्बत। और ये फ़रहान साहब फ्राम इस्लामाबाद से। और ये जी माशाल्लाह हमारे दोस्त हैं इरफान साहब फ्राम गुजरांवाला से। ये माशाल्लाह उनका आ गया। और ये आ गया जी अख्तर साहब का मर्दान से। और ये जो है ये आ गया जी चौधरी अहमद अली साहब फ्राम लाहौर से। ये जी माशाल्लाह, ये जी माशाल्लाह जी रौनकें जो हैं वो माशाल्लाह अल्लाह के करम फजल से जो उनमें इजाफ़ा हो रहा है। जानवर माशाल्लाह आ रहे हैं हमारे पास। जो दोस्त भी शौक़ रखते हैं कुर्बानी का कि जानवर अपना हो, तंदुरुस्त हो, फिट फाट हो कुर्बानी के लिए और सस्ता भी हो, तो आप
रब्ता करें अज़ीज़ कैटल फार्म पे। इंशाल्लाह ताला आपको बेहतरीन किस्म की पलाई मिलेगी अज़ीज़ कैटल फार्म की। टोटल जानवर जो है वो वैक्सीनेटेड मिलेगा, सस्ती पलाई होगी और जानवर जो है वो भी माशाल्लाह आपका बड़ा बेहतरीन किस्म का तैयार होगा। और अगर कोई दोस्त आना चाहता है, विज़िट करना चाहता है तो मोस्ट वेलकम। आप आएँ, आने से पहले कॉल करें ताकि हम आपको अवेलेबल मिल सकें। होते इधर ही हैं, ये है कि मंडी शंडी में चला जाता है बंदा, किसी में बुध मंडी होगी, कोई और मंडी होगी, तो जिस वजह से जो है वो आप आएँ, हम आपको अवेलेबल मौके पे ना मिल सकें तो इंतज़ार करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। हमें भी फिर टेंशन होती है कि यार मेहमान आया है और हमें टाइम नहीं पता नहीं था कि आने का और हम आपको मिल नहीं सके। इसलिए कहते हैं कि आप आने से पहले एक मतलब इन्फो कर दें ताकि आपको जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म रिसीव करे, आपको दिखाएं, घुमाएं फिराएं, माशाल्लाह सारा वन बाय वन आपको जानवर चेक करवाएं। और माशाल्लाह अभी तक हमारे पास जितने भी मेहमान आए हैं जिन्होंने विज़िट किया अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़े सेटिस्फाइड हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कोई भी जानवर आपको ऐसा नज़र नहीं आएगा हमारे फार्म पे जो कहें कि ये कमज़ोर है। हाँ, अलबत्ता जिसको कम अज़ कम महीना डेढ़ महीना आए हुए को हो गया हो तो वो माशाल्लाह आपको चेंज होना शुरू होना नज़र आ जाता है। उसमें जब पहले की कमज़ोरी होती है वो फिल होती है उसकी, जानवर नया आता है उसको दिल लगाने में, फीड पे आने में टाइम लगता है तकरीबन हफ्ता 10 दिन 15 दिन। तो उसके बाद जो है वो खाता है, उसकी पहले वाली वीकनेस जो होती है वो पूरी होती है, उसके बाद जो है वो उसकी ग्रोथ शुरू होती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो बाकी जो दोस्त भी कुर्बानी के लिए बछड़ा लेते हैं वो कोशिश करें कि अच्छी हाइट में लें, अच्छी लेंथ हो जानवर की, कलर आपको जो पसंद हो, जैसा जानवर आपको पसंद हो, जिस नस्ल का पसंद हो वो लें, लेकिन स्ट्रक्चर जो है वो आप कम अज़ कम बना हुआ लें। ज़्यादा छोटा लेंगे सस्ता तो होगा लेकिन वो ये है कि कुर्बानी के मौके पे आपको ये 50-50 होता है। फिर टेंशन होती है कि पता नहीं दो दांत होगा या नहीं होगा। अगर हो गया तो वेल एंड गुड, अगर ना हुआ तो खड़े पाँव जो है वो आपको फिर टेंशन बन जाती है कि यार अब कुर्बानी के लिए और जानवर लेना पड़ेगा। इस टेंशन से बचें। बाकी अगर अच्छा जानवर लेंगे उसमें आपका ये भी फ़ायदा है कि जानवर जो है वो अच्छे आउटपुट रिज़ल्ट भी देगा आपको, तो अच्छी ग्रोथ होगी उसकी। जानवर भी माशाल्लाह जानदार होगा, शानदार भी होगा, बड़ा होगा, खूबसूरत होगा। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म दोस्तों को वेलकम करता है अगर कोई भी दोस्त विज़िट करना चाहें। बाकी मंडी आप आएँ जाएँ हमारे साथ, जो जानवर आपको पसंद हो आप वो ले सकते हैं। हमारे पास भी फासेल के लिए होते हैं, आप उनमें से भी बाय कर सकते हैं। बाकी आप किसी और सोशल मीडिया के चैनल से आपको कोई जानवर आपकी पसंद के मुताबिक आपके रेंज में मिलता है तो आप वो भी लेके डिलीवर करवा सकते हैं अज़ीज़ कैटल फार्म पे। तो बाकी दुआओं में याद रखिएगा इंशाअल्लाह ताला। ज़िंदगी रही तो सुबह वीडियो में नई में मिलेंगे आपको। अब तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।